हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम बात करेंगे Realme 13 Pro सीरीज़ में अगर आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है, लाइक आपका साउंड नहीं आता है, बिल्कुल भी साउंड नहीं आता या फिर बहुत कम साउंड आता है, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको बताएंगे। ठीक है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज़ सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन। जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है आपके Realme के इस मॉडल में, तो एक बार आप लोग मोबाइल को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके देखिए, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। या फिर अगर ये तरीका काम ना करे तो आपको एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करना है, देन आपको स्क्रॉल डाउन करके बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करना होगा। रीसेट फ़ोन पे क्लिक करें और यहाँ पे आपको शो करेगा सेकेंड ऑप्शन रीसेट ऑल सेटिंग्स का। ठीक है, सिंपल आपको इसका यूज़ करना है। इसमें होगा क्या, जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको प्रॉब्लम आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। ओके, इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, तो आपको निश्चिंत रहना है। यह मेथड का यूज़ करिए, डेफिनेटली आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ओके, सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।